वास्तुशास्त्र के अनुसार अपराजिता के पौधे को घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। आप इसे प्रवेश द्वार पर यानी मेन एंट्रेंस पर भी लगा सकते हैं। जब आप घर से बाहर निकल रहे हों तो ये दाहिने हाथ को पड़ना चाहिए। इसे आप पश्चिम और दक्षिण की दिशा में कभी भी ना लगाएं, इससे घर में नेगेटिव एनर्जी आती है। आप इसे अपने बालकनी में लगा सकते हैं, टेरेस पर लगा सकते। धूप इस पौधे के लिए ज़रूरी होता है, बिना धूप के ये पौधा ग्रो नहीं होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अपराजिता के पौधे की बेल जितनी तेज़ी से बढ़ती है उतनी ही तेज़ी से उस घर में रहने वाले सदस्यों की